कैसा हो रहा है? थोड़ा सा इम्प्रूव है इससे पहले से, लेकिन अभी उतना ठीक नहीं है। थोड़ा गर्दन ऊपर रखो, इसके ऊपर आपको अटकी हुई है नीचे की तरफ। बताओ, अब ऐसे बैठ जा रहा होगा। थोड़ा इम्प्रूव है थोड़ा सा। इम्प्रूवमेंट आ गया कुछ? बाकी कान की बाई प्रॉब्लम, बर्थ है किसी को तो वो अलग मैटर है। कान की प्रॉब्लम तो सर बचपन से ही है। हमेशा से सुनाई नहीं था आपको? नजर बचपन से था क्या, ये बताओ पहले। बचपन में वैसे कान के पर्दे में कान पकता था, तो यहाँ 5-6 साल तक। फिर से पर्दे में होल हुआ तो धीरे धीरे बड़ा होता गया। ठीक है।